हेलो दोस्तों, तो आज हमने बनाए बहुत ही चटपटे से चिल्ली पटेटो मशरूम। तो चलिए चलते हैं बनाने के लिए। अब हम कर लेते हैं तड़के की तैयारी। तो इधर हमने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया। इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन, ये अपनी मोटे टुकड़ों में कटी हुई प्याज और शिमला मिर्च। अब हम इसमें डालेंगे अपनी पत्ता गोभी और इन्हें थोड़ी देर के लिए पका लेंगे अपनी सब्जियों को। आप इसमें अपनी पसंद की पनीर भी डाल सकते हो, स्वीट कॉर्न भी डाल सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे आप वो सब्जी डाल सकते हो इसमें। अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, 1 चम्मच नमक स्वाद अनुसार और 1 छोटी चम्मच ये काली मिर्च और 1 बड़ा चम्मच ये डार्क सोया सॉस, 1 बड़ा चम्मच ये रेड चिल्ली सॉस और 1 बड़ा चम्मच ये व्हाइट सिरका और ये थोड़ी सी ग्रीन सॉस और हल्का सा मीठापन लाने के लिए टमाटो सॉस और थोड़ा सा तीखापन और लाने के लिए 1 चम्मच ये कुटी हुई लाल मिर्च। और इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए इन्हें पका लेंगे। तो हमारी ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे अपने मशरूम और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे अपनी सब्जी के साथ। तो देखिए हमारे चिल्ली पटेटो मशरूम बनकर तैयार।